हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। सो गाइस, आज का जो वीडियो का टॉपिक है फ्रेंड, क्रैंकिंग। जो गाड़ी का क्रैंक जो होता है, सब बोलते हैं गाड़ी हमारा क्रैंक हो रहा है। मतलब क्रैंक मतलब कोई नहीं समझता है, तो एक हिंदी लफ्ज होता है गाड़ी को जैसे आप स्टार्ट करते हैं तो खाली घूम रहा है और स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो क्या फॉल्ट हो सकता है, क्या हमारा क्या प्रॉब्लम हो सकता है, क्या क्रैंक सेंसर खराब हो सकता है? सब यही बोलेंगे क्रैंक सेंसर खराब हो गया हमारा, ठीक है ना। क्रैंक सेंसर खराब हो गया, क्रैंक सेंसर खराब हो गया, तो देखे क्या है। तो फ्रेंड, हमेशा आदमी लोग बहुत बड़े फॉल्ट से लेते हैं, छोटा सा फॉल्ट नहीं लेते हैं। आप तुरंत चले जाते हैं क्रैंक क्रैंक सेंसर के बाद, सेंसर खराब हो गया भाई, इसलिए गाड़ी हमारा क्रैंक कर रहा लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा। तो ये कंफ्यूजन आप लोग को दूर करने वाला हूं। तो इस वीडियो पर अगर लास्ट आप बने रहेंगे तभी इन कंफ्यूजन को आप दूर कर सकते हैं। नहीं तो हमेशा क्रैंक हुआ गाड़ी, आप सेंसर चेंज कर देंगे। सेंसर महंगा आता है, फिर बोलेंगे ये लाओ, फिर ये लेकर के आएंगे, फिर ये सेंसर फिर चेंज कर देंगे। तो ऐसे ही करते रहेंगे। तो इस वीडियो तक आप लास्ट तक रहेंगे तभी आप लोग को समझ में आएगा क्या मैं बोलना चाह रहा हूं और क्या इस वीडियो से क्या आप लोग को मिलेगा। और इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से करेंगे। आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल का रिक्वेस्ट, और मुझे सपोर्ट करें, कमेंट करें कहां से आप देख रहे हैं, तभी और भी अच्छे अच्छे वीडियो में आप लोग के सामने लाते रहूंगा फ्रेंड। देख सकते हैं फ्रेंड, आज मैं जैसे कि मैं बता रहा हूं क्रैंक बट नॉट स्टार्ट, सेंसर चेंज, सेम प्रॉब्लम। फ्रेंड, आप सेंसर पे मत जाइए, ठीक है ना, सेंसर पे मत जाइए। सबसे कॉमन प्रॉब्लम है, आप देखिए क्या हमारे गाड़ी का क्या हो सकता है। कभी कभार क्या होता है ना, ओवर क्रैंक करने से एक फ्यूल पंप का जो फ्यूज होता है कट जाता है, ठीक है ना। उसके कारण से भी गाड़ी क्रैंक होता है, स्टार्ट नहीं होता है। तो एक सिंपल से फंडा है, आप पंप के पास एक सोलोनाइड होता है, किसी एक वायर का होता है, कोई दो वायर का होता है, उसी से गाड़ी बंद भी करते हैं, ठीक है ना। उसी से गाड़ी बंद भी करते हैं और क्या चीज बोलते हैं, स्टार्ट होने के लिए डीजल सप्लाई भी देता है, पेट्रोल सप्लाई भी देता है। तो सबसे पहले फ्रेंड, आप वाल्व को चेक करें, फ्यूल पंप का जो सोलोनाइड होता है जिसे शटडाउन सोलोनाइड बोलते हैं, उसको पहले चेक करें। उसमें पावर चेक करें, उसको पावर चेक करें। अगर उसमें 12 वोल्ट आ रहा, अगर 24 वोल्ट आ रहा, तो समझिए आपका सिस्टम सही है नॉर्मली, ठीक है ना, नॉर्मली समझिए सही है। अगर फिर भी आपको डॉट लग रहा, पावर आ रहा, फिर भी स्टार्ट नहीं हो रहा, तो आप उस सोलोनाइड को निकाल करके, उसका एक प्लेंजर आता है, प्लेंजर को आप निकाल करके फिर उसको इंस्टॉल कर करके फिर स्टार्ट करें, वो स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन बंद नहीं होगा। बंद क्या होगा, आपको उसको डायरेक्ट आपको वहां से खींच के बंद करना पड़ेगा, या तो क्लच, गाड़ी को गियर में डाल के क्लच में बंद करना पड़ेगा। ये प्रोसीजर सही नहीं है बंद करने का। अब बेटर है जो जेन्युइन तरीका है उसी तरीका से न्यू आप वाल ला करके लगा करके फिर स्टार्ट करेंगे फ्रेंड। तो ये होता है एक नॉर्मली चीज है, होता है फ्रेंड। वाल को चेक करें, उसके बाद आप एयर लॉक भी चेक करें। आपका गाड़ी एयर लॉक तो नहीं हो गया? अगर आपका गाड़ी का फ्यूल पूरा कम हो गया तो एयर लॉक के कारण में भी आपको गाड़ी का पूरा क्रैंकिंग खाली होगा, स्टार्ट नहीं होगा फ्रेंड। तो ये है आप लोग का गाड़ी का ये कभी कभार फॉल्ट। तो हम लोग कभी भी गाड़ी क्रैंक हो गया, सेंसर खराब हो गया, तो ये चीज पे आप लोग माइंड से निकाल दीजिए और पहले छोटा सा प्रॉब्लम देखिए, बड़ा प्रॉब्लम में मत जाइए फ्रेंड। आप लोग को बार बार बोल रहा हूं। तो वीडियो कैसा लगा फ्रेंड, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें फ्रेंड। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।